के दरबार आज ना जाने मैं अपने बगान में घूम रहा हूँ और एक पगली को देख रहा हूँ इस सुंदर वन बागान में। अरे पगली, ये तो मेरा बगान है, मैं पागल की तरह अपने महारानी को इस जंगल में अपने सुंदर वन बागान में ढूंढ रहा हूं। लगता है क्या तू मेरी महारानी सती कौवा हथनी है? पहचानो महारानी, मुझे पहचान कर। न जाने मैं इस खनखोर जंगल में मैं तुम्हें कहां कहां नहीं ढूंढा। महामंत्री को ढूंढने के लिए भेजा तो वो मुझे कहा कि इस जंगल में रानी कौवा हकनी जीवित नहीं है। लेकिन महारानी, मेरा दिल कहता था कि मेरी महारानी अभी तक जीवित है। मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूं महारानी, ना जाने में तुम्हारी साथ बहुत बड़ा गुनाह किया। आज मैं तुम्हें ले जाने के लिए आया हूं महारानी। अब मुझसे क्या गलती हो गई जो आप वापस ले जाने आए हैं स्वामी? महारानी, जो बीत गया सो बीत गया महारानी, कम से कम मुझे पहचान करो। दुनिया के अंधेरे में मैं पड़ चुका था, जो तुम्हें मुझे अपने दिल से नजर से दूर करना पड़ा। आहे भारी भूल महारानी, खैलिया साये भू
ना जाने मैं इस जंगल में तुम्हें ढूंढते ढूंढते पागल हो गया। मैं महामंत्री को तुम्हें ढूंढने के लिए भेजा था, तो क्या महामंत्री से तुम्हें मुलाकात नहीं हुआ था? महामंत्री ने कहा कि रानी कौवा हकनी मर करके सर गल गई, मुझे मुलाकात नहीं हुआ। पता महारानी, क्या महामंत्री से तुम्हें मुलाकात हुआ था? हाँ जामी। और महामंत्री ने तुम्हें क्या कहा? मंत्री ने मुझे बताया कि रानी माँ इस जंगल को छोड़ कर दूसरे जंगल चले जाओ। क्यों महारानी? महाराज जी गुस्से से आग बबूला हो रहे हैं। क्या? ना जाने अगर जंगल तक आ गए तो आप क्या धर सर से अलग कर देंगे। नहीं महारानी, हरी पगली में तुम्हें ढूंढने के लिए पागल था। आज जिस जंगल में तू कौवा हकनी बनकर के कौवे को उड़ा रही है, हरी पगली इसी बगान में एक सुंदर सा फूल खिला है। जिस फूल को तोड़ने के लिए महामंत्री गया तो उसे महामंत्री दुश्मन कहकर के पुकारा। मैं गया तो मुझे पीता दुश्मन कहकर के पुकारता है। बड़ी महारानी को भी बुलाया, बड़ी महारानी को सौतेली माँ कहकर के पुकारता है। उस फूल का कहना है कि अगर मैं टूटूंगा तो मैं अपने माँ सती कौवा हकनी के हाथों से। देख पगली, आज वो फूल तुम्हारे गोद में खेलने के लिए इंतजार कर रहा है। महारानी, अपने बच्चों को मैं देख नहीं सका। इस संसार में मैं निपौत्र हूं, लेकिन एक फूल मुझे पिता कहकर के संबोधित कर रहा है। तो कम से कम महारानी, उस फूल को तोड़ करके तू मेरे पास ले। हा हे मानवा कहानिया सुंदर, जरा गौर से सुनो। कहा
दूध का दूध और पानी का पानी कर देना पुत्र। शबर आप भेजा हो पी देखो उसे अपने गोद में लो।